Hare Nama Eva Kevalam Kalo Nasteva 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 Gatiranyata. ओके, तब तक प्रेयर से चालू करते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज हम श्रीमद् भागवतम श्लोक तीसरा स्कंद तीसरा अध्याय और श्लोक क्रमांक 27 और 28 को देख रहे हैं। तो मैं श्लोक बोलता हूँ। हिरण्यम रजतम शय्याम वासांश जिन कम्बलान यान रथानि भान कान्यां दराम वृत्ति करीमपि। द ब्राह्मणास वेर नॉट ओनली गिवन वेल फेड काउज इन चैरिटी बट ऑल्सो गोल्ड कॉइन्स बेडिंग क्लोथिंग एनिमल स्किन सीट्स ब्लैंकेट्स हॉर्सेस elephants, girls, and sufficient land for maintenance. All these charity were meant for the brahmanas whose lives were devoted entirely for the welfare of the society, both spiritually and materially. The brahmanas were not giving their services as paid servants, but the society provided them with all necessities. It was arranged for some of the brahmanas who were in difficulty for marriage to be given girls. The brahmanas therefore had no economic problems. The kshatriya kings and rich mercantile men would provide for marriage to be given girls. I'm just looking to go a little slow. Kshatriya kings and rich mercantile men would provide them them with all that they needed, and in exchange the brahmanas were completely devoted to the elevation of society. That was the way of social cooperation between the different castes. When the brahmanas class or caste gradually became easygoing, being fed by the society, although they had no brahminical qualification, they degraded themselves into Brahma Bandhus or disqualified Brahmanas, and thus other members of society also gradually fell down from the social standard of progressive life. As described in Bhagavad Gita, the caste system is the creation of the Lord and is arranged according to the quality of work rendered to society and not in terms of birthright as falsely claimed in present degraded society. 28. ओके अन्नम चोरुरसम तभ्यो दत्वा भगवत्तर्पणम गोवि प्रार्था सभा शूरः प्रणेमूर्भुवि मूर्धभिः। ट्रांसलेशन परपोट भाषेला प्रभुपाद। देयरफॉर दे ऑफर्ड द ब्राह्मणास हाईली डिलीशियस फूडस्टफ फर्स्ट ऑफर्ड टू द पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड एंड ऑफर्ड देयर रिस्पेक्टफुल ओबेइसेंसेस by touching their feet to the ground. They live perfectly by protecting the cows and brahmanas. The behavior exhibited by the descendants of Yadu in the pilgrimage site of Prabhas was highly cultured and exactly to the point of human perfection. The perfection of your life is attained by following three principles of civilization: protecting the cows, maintaining the Brahmani culture, and above all, becoming a pure devotee of the Lord. Without becoming a devotee of the Lord, one cannot perfect one's human life. The perfection of human life is in the perfection of that is the highest perfection aim of human life. Without this aim, any amount of material advancement is so-called comforts can only bring the defeat
of the human form of life. Brahmanas and Vaishnavas do not accept any foodstuff which is not first offered to the personality of Godhead. Foodstuff offered to the Lord is accepted by the devotees as a mercy of the Lord. After all Lord supplies all kind of foodstuff both to the human being and also to other animals. A human being must be conscious of the fact that all foodstuff, namely grains, vegetables, milk, water, etc., the prime necessity of life, are supplied for mankind by the Lord, and such foodstuff cannot be manufactured by any scientist or materialistic in a laboratory or factory established by human effort. The intelligent class of men are called Brahmanas, and those who have realized the absolute truth in his supreme personal features are called Vaishnavas. But both of them accept foodstuff which are remnants of sacrifice. Sacrifice is ultimately meant to satisfy the Yajna Purusha, Vishnu. In Bhagavad Gita 3.13, it is said that one who accepts foodstuff as a remnant of sacrifice is free from all sinful reactions. And one who cooks foodstuff for maintenance of his body takes in all kinds of sin, which leads only to suffering. The foodstuff prepared by the Lyaudus at the Prabhas pilgrimage site to offer to the bona fide Brahmanas, they were all offered to the personality of Godhead, Vishnu. The Yadus offered their sincere obeisances by touching the heads to the ground. The Yadus or any enlightened family in Vedic culture are trained for attainment of human perfection by total cooperation of service between the different divisions of social orders. The word Puru Rasam is also significant here. Hundreds of delicacies can be prepared simply by combination of grains, vegetables and milk. All such preparations are in the mode of goodness and therefore may be offered to the personality of Godhead as stated in Bhagavad Gita. Please go below. Is there anything else below? No. Okay. So, Om Ajnanti Vinandasya Jnananjana Shalakaya Chakshuru Nilitam Yena Tasmai Sri Guruve Namaha. Sorry, there is more. Okay. As said in Bhagavad Gita 9.6, the Lord accepts only foodstuff which are within the range of fruits, flowers, leaves and liquids, provided they are offered in complete devotional service. Devotional service is the only criterion of a bona fide offering to the Lord. The Lord assures that he positively eats such foodstuff offered by the devotees. So judging from all sides, the Yadus were perfectly trained civilized persons, and their being cursed by the Brahmana sage was only by the desire of the Lord. The whole incident was a warning to all concerns that no one should behave lightly with Brahmanas and Vaishnavas. Thus end the Bhaktivedanta purport of 3rd canto, 3rd chapter of Srimad Bhagavatam entitled The Lord's Pastimes Out of Vrindavan. Hare Krishna. Om Ajnanati Mirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Sri Guruvai Namaha. Sri Chaitanya Manovishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupakadamiyam Dadati Swapadantikam Vandeham Sri Guru Sri Yutapadigamalam Sri Gurum Vaishnavamsha Sri Rupam Sagrajatam Sagana Rugunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadhutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishnapadam Sagana Lalita Sri Vishakhanditamsha Hey Krishna Karna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Ropesha Gopika Kanta Radha Kanta Namasute तप्तकांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यो च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. सो वी सी हियर, हम अभी इधर देख रहे हैं कि कैसे ब्राह्मणों की जरूरत है सोसाइटी के लिए. जैसे शास्त्र हमें बताते हैं कि जैसे हमारा पूरा शरीर है उसमें चार अगर विभाग करेंगे तो ये चार
वर्ण बने हुए हैं, जो भगवान कृत चौथे अध्याय के 13वें श्लोक में कहते हैं, चातुर्वर्ण मया सिस्टम गुण कर्म विभाषा, गुण और कर्मों से उनका विभाजन हुआ है। उनका विभाजन कोई, जैसे प्रभुपाद ने इतना परपट में बताया है, कोई जन्म से नहीं हुआ है, विभाजन होता है, वो होता है हमारे गुण कर्म, गुण और गुण तो है लेकिन कर्म भी करना चाहिए, तो उसके हिसाब से वो होता है। और ये ब्राह्मण कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, ये ब्रह्म तेजस के होता है, ब्रह्म तेजस उनमें होता है, क्योंकि वो जैसे 18वें अध्याय के 42वें श्लोक में भगवान कहते हैं कि शमो दम तथा तपस, शम दम तपस, शम करना चाहिए, उनको पूरा आत्मसंयम होना चाहिए, तपस्या होनी चाहिए, पवित्रता होनी चाहिए, सहिष्णुता होनी चाहिए, ऐसे सब गुण सत्यनिष्ठ होने चाहिए, ज्ञान विज्ञान का पूरा नॉलेज होना चाहिए, धार्मिकता भी होनी चाहिए। ये 18वें अध्याय के 42वें श्लोक में भगवान ब्राह्मणों के बारे में बता रहे हैं। ये क्वालिटीज अगर जो होगी, ये सिर्फ धागा पहनने से कोई ब्राह्मण नहीं पहनता, उसकी क्वालिटी भी उसको दिखानी पड़ेगी, क्योंकि सिर्फ धागा तो आप जो जानते प्रभुपाद कहते हैं वो 1 रुपए में आटाने में, वो टाइम पे आटाने में मिलता था, अभी 5 रुपए का मिलता है। तो ये आटाने का धागा पहन के कोई ब्राह्मण नहीं बन सकता, कोई भी लेके जाके दुकान में ले सकता है, किसी को कोई रोक नहीं है, वो पहन सकता है, लेकिन उसके लिए एक क्वालिटी लगती है, क्योंकि एक डॉक्टर को बनना है तो कोई अपने पिता डॉक्टर है करके वो डॉक्टर नहीं बनता, वो डॉक्टर बनता है तभी वो पिता के पदकमलों पर चलकर उसको सीखता है, उनसे गाइडेंस लेता है, तभी जाके वो डॉक्टर बन सकता है। इसके लिए ये सब क्वालिटी जब हो तो उसमें वो ब्रह्म तेजस होगा, और इसके लिए उनको ये सब प्रोवाइड किया जाएगा, क्योंकि वो गधे के जैसे हमारे जैसे काम नहीं करते, वो काम करते हैं। और इधर जैसे बताया गया है कि सोसाइटी के अपलिफ्टमेंट के लिए, यानी कि सोसाइटी के उद्धार के लिए उनकी जरूरत है। और ये शरीर में जैसे 4 अंग में बता रहा था, तो 4 अंग में सबसे इंपॉर्टेंट, जब भी आप देखते हैं, अगर आप कोई कंस्ट्रक्शन साइट में गए हैं और आपको आपने देखा कि ऊपर से कुछ डेब्रीज गिर रही है, कुछ मलबा जो बोलते हैं वो गिर रहा है, कोई ईटी गिर रही है, तो आप क्या करेंगे, क्या नेचुरली, क्या स्पॉन्टेनियसली क्या करते हैं, कोई बताना चाहेगा? आपके सर पर कुछ, अभी आपके ऊपर कुछ गिर रहा है, तो आपका हाथ या आपका क्या रिएक्शन क्या होता है? थोड़ा इंटरएक्टिव कर रहा हूं मैं इसके लिए। हरे कृष्णा प्रभु जी, टू प्रोटेक्ट द हेड ले लेंगे। हाँ सॉरी, तो हाथ ऊपर पहले कहाँ जाएगा? अपने पैर को नहीं संभालेगा, अपने छाती को नहीं संभालेगा, हाथ अपने सर पर रखेंगे तो सर को पहले संभालता है। इसका मतलब सबसे हमारे इम्पोर्टेंट जो अंग है हमारे शरीर में, वो है हमारा सर। तो ये सर को, जैसे हमारे शास्त्र उदाहरण देते हैं, ये ब्राह्मणों के जैसे है, ये हमें डायरेक्शन देते हैं। और हाथ, और जो हाथ हमारे हैं वो क्षत्रिय है, वो अपने सर को जैसे बताया गया वो हमें प्रोटेक्ट करते हैं, और वो ब्राह्मणों का भी प्रोटेक्ट करते हैं। और हमारा जो पेट है, वो जैसे के बिजनेसमैन, यानी बिजनेसमैन का मतलब क्या है, चातुर्वर्ण मया सिस्टम गुण कर्म विभाषा, वो जैसे बिजनेस कम्युनिटी है वो सबको इधर से उधर सप्लाई करती है, और ये बिजनेस कम्युनिटी चला दे, गोरक्षा वाणिज्यम, गोरक्षा और वाणिज्य करते हैं। ये है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो शूद्र पैर के समान है, और वो सबको, सबका भार उठाते हैं। तो हमें एक चॉइस है कि हमें क्या बनना है, और सब कुछ ऑथेंटिक है, सब कुछ प्रामाणिक है, प्रमाणित है, भगवान ने ये सब दिया है। आपका अगर शूद्र क्वालिटी है तो उसमें कोई बुरा मानने की चीज नहीं है, वो सिर्फ शारीरिक स्तर पर है, उसको कोई कमतरता नहीं छूनी चाहिए, वो भी उतना ही इम्पोर्टेंट है। अगर कोई मंदिर चलाना है तो शूद्र की भी जरूरत है, अगर शूद्र नहीं रहेगा तो मंदिर का क्लीनिंग कौन करेगा, बिल्डिंग का क्लीनिंग कौन करेगा? इसके लिए हम देखते हैं कि शूद्र की भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण जगह होती है, और हर किसी की अपनी अपनी जगह होती है, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट जो एलिमेंट है हमारे लिए, और वो है एक ब्राह्मण। तो ये ब्रह्म तेजस
जो उनका है वो इतना पावरफुल होता है. उसके लिए हम कई सारे उदाहरण देख सकते हैं कि शास्त्रों में कई सारे उदाहरण देखते हैं. हम श्रीमद् भागवतम पढ़ रहे हैं तो हम जानते हैं कि परीक्षित महाराज जैसे एक महान वैष्णव, उनको भी श्राप मिला. किससे श्राप मिला? वो श्रृंगी ब्राह्मण से श्राप मिला और वो सच हुआ. आखिर में 7 दिन के बाद उनको डस गया वो सर्प. और उसका मतलब ऐसा नहीं कि वो उसको नहीं रोक सकते थे, वैष्णव तो उनको रोक सकते थे, लेकिन ये उन्होंने अपने भगवान की इच्छा मानी और भगवान को उन्होंने देखा श्रीमद् भागवतम में. और श्रीमद् भागवतम में जैसे उन्होंने अपने कोख में, माता की कोख में, उत्तरा की कोख में उन्होंने भगवान को देखा था. उन्होंने भगवान को देखा था. अभी वो देखना चाहते हैं, वापस देखना चाहते हैं, लेकिन वो आंखों से नहीं देखने वाले हैं भगवान को. अभी वो देख रहे हैं अपने कानों से. क्योंकि ये जो हमारा जो सुनने का जो नित्यम भागवत सेवाया का ये जो सेवा है वो कैसा है? श्रुणवताम स्वकथा कृष्णा पुण्य श्रवण कीर्तना विदुनोस्तो ही अभद्राणी विदुनोति सुरुचताम. ये हमारा मल को सब साफ करने वाला है. इसके लिए हमें ये जानना चाहिए कि हम कोई भी परिस्थिति में क्यों ना हो, लेकिन ये हमें शुद्ध करने वाला है. और ये ब्राह्मण जो ब्रह्म तेजस की हम जो बात कर रहे हैं, हम उसका उदाहरण हम नृग महाराज को भी देखते हैं. नृग महाराज उन्होंने पूरी अपनी जिंदगी सिर्फ दान करने में ही बिताई. पूरा दान ही कर रहे थे. उनका काम ही था कि दान करना. वो गाय, हजार हजार गाय ब्राह्मणों को दान करते थे और हजार हजार गाय खाली ऐसे दे दी रस्सी बांध कर, ऐसे नहीं था. उनको सजाया जाता था. सजाया किससे जाता था? सोने से, माणिकों से, हीरो जड़ित आभूषणों से ऐसे जड़ा कर वो देते थे. तो इतना उनके पास इतनी शुद्ध, इतनी दान देने की उतनी वृत्ति थी. क्योंकि वो राजा थे, क्षत्रिय थे, वो जानते थे कि ब्राह्मणों को ध्यान देना बहुत जरूरी है. तो आप जैसे जानते ही हैं कि हजारों हजारों गाय देते थे, लेकिन एक दुर्भाग्यवश एक गाय एक झुंड से दूसरे झुंड में चली जाती है और वो दोनों ब्राह्मण उसको क्लेम कर रहे हैं. तो दोनों ब्राह्मणों का क्लेम में क्या होता है कि वो समझ नहीं पाते कि अभी क्या करें. तो दोनों को वो बोलते हैं कि ये गाय छोड़ दो, मैं आपको हजारों गाय देता हूं. लेकिन ब्राह्मण उनको शाप देते हैं. तो आपको मालूम है उनका क्या हुआ? तो वो शाप से वो क्या बने? इतने अच्छा काम करके हजारों हजारों गाय, लाखों गाय उन्होंने डोनेट की ब्राह्मणों की सेवा का. उनका मूड था, उनका भाव कोई अपराध करने का नहीं था. फिर भी उनके साथ क्या हुआ? क्या बोले माता जी? आई थिंक उनको नेक्स्ट बर्थ में लिजर्ड बनना पड़ा था. लिजर्ड बनना पड़ा. बहुत अच्छे. और आपने क्या बताया जीव पावन प्रभु? प्रभु जी वही कुएं में लिजर्ड बने. लेकिन उनकी उनके अच्छे काम के वजह से कौन सी जगह पे वो कुएं में आए? द्वारका में, जहाँ भगवान के बच्चे खेल रहे हैं और भगवान के हाथ लगते ही उनको अपना स्वरूप मिल गया और उनका जो है सिद्धि होगी. तो ये देखते हैं ब्रह्म तेजस और भगवान भी उनको मानते हैं. हम जानते हैं ये चैतन्य महाप्रभु को भी जब ही श्रीवास आंगन में वो कीर्तन करते थे पूरी रात, तो एक ब्राह्मण ने इच्छा की कि उनको उनका दर्शन लिया जाए, उनका संग किया जाए और वो उनमें प्रवेश करना चाहते थे. लेकिन उनको प्रवेश करने को नहीं मिला क्योंकि वो ऐसा बताया गया चैतन्य चरितामृत में आदि लीला में ये स्टोरी आती है कि ब्राह्मण उनको आने के लिए कोशिश करता है. चैप्टर 17 श्लोक क्रमांक 63 उसमें बताया गया है कि ये चैतन्य चरितामृत में जो भी ब्राह्मण प्रवेश करते हैं तो उनको अंदर आने की परमिशन नहीं मिलती, वो डोर बंद रहता है. तो डोर बंद रहने के कारण वो बहुत गुस्सा हो जाते हैं और वो उनको चैतन्य महाप्रभु को शाप देते हैं. देखिए ब्राह्मणों की इतनी, भगवान भी वो सुन लेते हैं और लेकिन क्या कैसे लेते हैं भगवान, ये बहुत ही विलक्षण
श्लोक है उसमें कहा गया है संसार सुख तुमार हौक विनाश, तुम्हारा संसार संसार सुख तुमार, तुम्हारे जो संसार के भोग है वो नष्ट हो जाएंगे, विनाश हो जाएगा उसका। कभी भी आपको संसार के सुख सेंस ग्रेटिफिकेशन कभी भी आपको कोई सुख नहीं मिलना, सांसारिक सुख आपको मिलना नहीं है। तो साप सुनी प्रभुर, साप सुनी प्रभुर, जैसे ये भगवान चैतन्य महाप्रभु ने उनको सुना, चित्ते होइल प्रसन्न, चित्ते होइल उल्लास, उनका चित्ता कैसा हुआ, उल्लास हो गए। और चैतन्य महाप्रभु उनको, हम देखते हैं कि कोई भी जो शाप होता है जो भगवान के भक्त होते हैं उसको, वो अच्छी तरह से उसको ग्रहण कर लेते हैं। उनको लगता है कि भगवान की कृपा ही मिली है कि हमें अभी इसके वजह से हमें जो है उद्धार होने वाला है। जैसे हम बलि महाराज का उदाहरण देखते हैं या हम महाराज चित्रकेतु का उदाहरण देखते हैं, बलि महाराज को ये जो ऐसी अवस्था में आ गया लेकिन उनको भगवान की कृपा मिली, भगवान का पैर उनके सर पर आया, उनका सब अहंकार निकल गया, तो ये उनकी कृपा मिल गई। चित्रकेतु का हम देखते हैं कि अपनी उनको जो शाप मिला तो उन्होंने बोला कि ये मेरे शुद्धिकरण के लिए है, और वत्रासुर बने, और वत्रासुर बन के भी उनको जब इंद्र से युद्ध होता है तो इंद्र के युद्ध में वो हारते हैं और वो बताते हैं कि तुम मुझे मारो क्योंकि ये तुम्हें जो वज्र मिला है वो भगवान की आज्ञा से मिला है, ये मेरा पुण्य है, ये मेरा बहुत ही मतलब एक सुकृति है, मेरी बहुत ही उच्च सुकृति है कि मैं भगवान के दिए हुए वज्र से मेरा जो है वो पतन होने वाला है और तुम यहाँ जीत कर इसी भौतिक जगत में रहोगे लेकिन मैं ये अपना देह छोड़कर जो है भगवान के धाम जाने वाला हूँ। इसके लिए हे इंद्रदेव, इस वज्र को जो गिर गया है तुम्हारे हाथ से, जो हिल नहीं रहा है, गिरा नहीं है, हिल नहीं रहा है, जो हाथ में तुम पकड़े हुए हो, जिसके ऊपर तुम्हारा विश्वास नहीं है, जिसके ऊपर तुम्हारी श्रद्धा नहीं है, वो खुद भगवान ने तुम्हें दिया है, उसको उठाओ और मेरा जो है मेरा वध करो। तो ये होता है ब्राह्मणों के ऊपर भी जो वैष्णवों का भाव। तो ब्राह्मणों का वैसे तो कार्य क्या है, पठन पाठन यजन याचन दान परिग्रह, पठन पाठन शास्त्रों को पढ़ना, शास्त्रों को सिखाना, यज्ञ करना, दूसरों अपने तपस्या करना, दूसरों को तपस्या सिखाना, दान करना, दान लेना, वो कुछ भी अपने पास नहीं रखते। ब्राह्मण मतलब क्या है, आज जो भी मिलेगा उसका वो संचय नहीं करते हैं, वो दूसरों को देते रहते हैं, सही चीजों के लिए उसका उपयोग करते हैं। आज जैसे हम देखते हैं रूप सनातन गोस्वामी, उन्होंने अपने पास कुछ भी नहीं रखा, कुछ भी नहीं था, जब उन्होंने छप छोड़ दिया 50% तो उन्होंने चैरिटी कर दी, और 25% जो अपने रिलेटिव के लिए इमरजेंसी के लिए रखा गया था, और 25% जो है वो इमरजेंसी के लिए रखा था, 25% रिलेटिव के लिए रखा था, वो ये सब दूसरों के सेवा के लिए वो करते हैं। लेकिन अभी ब्राह्मण, जैसे प्रभुपाद ने इधर बताया कि ब्राह्मण कम रहे हैं और अभी क्या हुए हैं, कृपण ज्यादा हुए, मतलब माइजर, मतलब के दूसरे हमारे लैंग्वेज में, बम्बईया लैंग्वेज में हम कंजूस बोलते हैं, जो कंजूस हो गए। तो आप देखते हैं कि कई सारे साउथ इंडियन, हम देखते हैं कि मंदिरों में कई करोड़ों की प्रॉपर्टी उनके पास से पकड़ी गई। तो ये कृपण हो गए क्योंकि वो जानते ही नहीं है सच्चा ब्राह्मणों का सच्चा क्या धर्म है, कि सोसाइटी के भले के लिए काम करना। तो कृपणता कभी आती है, जब ये ज्ञान की कमी आती है, और जब भी हम हमारे पास फैसिलिटी है लेकिन हम वो नहीं कर रहे हैं, उसका मतलब कृपण। जैसे कि कोई एक बलवान व्यक्ति है लेकिन वो कुछ काम नहीं करता, वो अपने बॉडी बिल्डिंग करता है लेकिन उसको उससे कुछ काम नहीं हो रहा है। ऐसे कई लोग हमें मिलते हैं सोसाइटी में, बहुत सारी अच्छी बॉडी है, सब कुछ सही है, फिट है, लेकिन कुछ नहीं करता किसी के लिए, सिर्फ खाते हैं, सोते हैं और एक्सरसाइज करते हैं। तो ये है कृपण। अर्जुन भी दूसरे अध्याय के 7वें श्लोक में कहते हैं, कार्पण्य दोषो प्रहत स्वभाव प्रच्छामि त्वाम धर्म सम्मूढ़ चेता
यश्रेयस्यान्निश्चितं ब्रूहितं मे शिष्यस्ते हम स्वाधिमाम त्वाम प्रपन्नम्। मैं कार्पण हो गया हूँ, मेरे पास सब एबिलिटी है, मैं इनको हरा सकता हूँ, लेकिन मेरा ऐसी कर्पण मतलब ऐसे माइजरली या ऐसे में परिस्थिति आ गई है कि मैं मेरी योग्यता के हिसाब से मैं काम नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मुझे अज्ञान ने जकड़ लिया है। तो आजकल हम देखते हैं कि अज्ञान में सब फंसे हुए हैं। जैसे हम उदाहरण देखते हैं श्रीमद् भागवतम के पहले स्कंध के दूसरे अध्याय में, टिपिकली हम देखते हैं कि विदुर जी 30 साल के बाद जब ही उनको बाहर निकाला गया, तो अपने राज उनके राज से बाहर निकाला गया, दुर्योधन ने बाहर निकाला और उनको बताया गया कि आप इधर से इधर रहने की जरूरत नहीं है, तो एक कपड़े में वो निकल गए और उन्होंने क्या किया, 30 साल जो है भ्रमंती की पुण्य धाम में निकल गए, तीर्थ क्षेत्र में चले गए और बहुत सारा ज्ञान अर्जित किया। और उनको याद आया कि अभी मेरे भाई जो हार गया है, अभी राजा करके उसका नाम से बुला रहा है, और उन्होंने भी धृतराष्ट्र के लिए वापिस आए, और धृतराष्ट्र के लिए जब भी वो वापिस आए तो उन्होंने भी उनको राजन करके बताया, राजन करके बताने लगे, तो वो ये उपहास में राजन बता रहे थे क्योंकि वो जानते थे। और उन एक श्लोक में वो बताते हैं कि तुम एक कंजूस हो, तुम एक माइजर हो, कार्पण्य हो, कृपणा हो। तो कृपणा क्या है कि मतलब जो इस जगत में अपना लाभ देखता है, वो शारीरिक स्तर पर इधर लाभ देखना चाहते हैं। तो भगवान ने तो ऐसे सेट रूल किए हैं हमारे शास्त्र में कि हमें एक उम्र के बाद हमें जो है ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास, ये चार आश्रम भी बनाए हैं। तो ये चार आश्रमों को ये प्रोग्रेसिव है, जहाँ जिस जैसे आगे आगे बढ़ता है शरीर, जैसे उम्र बढ़ती है तो उसको हमें एक्सेप्ट करते जाना है, नहीं तो हमारे आध्यात्मिक उन्नति नहीं होगी। और नहीं तो हम क्या करेंगे, कृपण बन के रहेंगे, फिर सोचते रहेंगे कितने साल कितना कमाया, आज कितना कमाया, कल कितना कमाया, ये बढ़ने वाला है, प्लानिंग करते रहेंगे। लेकिन प्लानिंग अभी कितना मजा ले रहे हो, क्या कर रहे हो, तुम्हारा गोल क्या लाइफ में है, प्लानिंग है। प्लानिंग क्या है कि मुझे अभी मैं इसकी मेरी शादी होनी है, फिर मेरे बच्चे होने हैं, फिर बच्चों के बच्चे होने हैं, मेरी कोठी बननी है, ये बनना है, ये प्लानिंग में ही जिंदगी जा रही है। और तुम कभी जाओगे पता नहीं चलेगा। तो इसके लिए उसको कृपण कहा गया है। साउथ इंडिया में एक कुछ श्लोक है, ऐसा एक कहावत है जिसमें कहा गया है कि कुत्ता, कुत्ते को अगर नारियल मिला जाए तो उसको मालूम है अंदर बहुत सारा कुछ मिलने खाने को मिलने वाला है, लेकिन वो उसको क्या करना चाहिए कि वो उसको तो तोड़ नहीं सकता, वो कुत्ते तो नारियल नहीं तोड़ सकता। तो कोई उसके पास जाता है और बोलता है चलो मैं तुमको तोड़ के देता हूँ, तो वो तोड़ने के लिए जाएगा तो उसको भी नहीं देता, वो अपने उसको ही पकड़ के रखा है, तो उसको पकड़ के रखा है वो, ना तो इसको देता है तोड़ने के लिए किसी आदमी को, ना ही वो खुद उसको तोड़ पाता है। तो उसी तरह माइजर जो होते हैं वो क्या करते हैं, अपनी संपत्ति, अपनी शक्ति, अपनी बुद्धि, ये सब चीज जो भी उसके पास ऐश्वर्य है वो ना खुद भोगता है, ना दूसरों को भी भोगने देता है, ना उसका अच्छा कुछ यूज करता है। तो उसको मालूम ही नहीं उसके साथ क्या करना है, उसको मालूम ही नहीं एक शरीर के साथ क्या करना है। वो पैसे बचाने के लिए हम कई बार सुनते हैं कि एक अमीर आदमी कम खाता भी है, उसके पास खाने के लिए सब कुछ है, खाने के लिए पैसे बहुत है, लेकिन वो कब गीला कपड़ा अपने पेट के ऊपर बांधता है तो वो कम खाना चाहिए क्योंकि वो खाना कम खाना चाहिए, अपने बच्चों भी कम खिलाएगा, सब कम करेगा, क्योंकि वो उसको जानता ही नहीं कि उस पैसे का उस फैसिलिटी जो उसको उसको मिला है, जो भी उसको अपनी सुकृती से मिला है, ना खुद के लिए करेगा ना दूसरों के लिए करेगा। और वो ऐसे हम लोग उदाहरण देते हैं, हमारे 3 दिन का भगवद गीता का कोर्स है उसमें उदाहरण देते हैं कि जैसे हमें एक मानव जन्म मिला है, जैसे एक खेती करता है, जो किसान है वो खेती करता है, वो ट्रैक्टर चलाता है, उसको लॉटरी लगी, वो लॉटरी लगने के बाद
लॉटरी लगने के बाद उसको मर्सिडीज बेंज मिला या बीएमडब्ल्यू मिला, तो वो उसको ज्ञान क्या है, उसको ज्ञान खाली खेती का मालूम है, तो बोलता है अरे चलो ये अच्छी गाड़ी मिली है, अभी मैं ट्रैक्टर को छोड़ देता हूँ, अभी ये ट्रैक्टर को मैं अपने खेती में लगाता हूँ, तो ना गाड़ी अच्छी रहेगी ना खेती ठीक हो पाएगी। तो उसी तरह ये माइजर जो होता है, जो ब्राह्मण नहीं है, जो अपना ब्रह्म जानाति थी ब्राह्मणा, जो ब्रह्म का ज्ञान रखता है वो ब्राह्मण होता है, लेकिन ये ब्रह्म ज्ञान नहीं रखते वो माइजर है। क्यों माइजर है? क्योंकि वो शरीर को ही कुछ समझ लेते हैं। और ये कप पित्त वायु का जो हमारा शरीर बना है उसी को हम समझ लेते हैं। नते विदु स्वार्थ गतिम ही विष्णु, भागवतम कहता है नते विदु, अपना स्वार्थ नहीं समझते, अपना स्वार्थ शारीरिक सुख में ही समझते हैं और मनुष्य जन्म का जो उपयोग है वो नहीं कर पाते हैं। वो मनुष्य जन्म का उपयोग कई गुना ज्यादा है जिससे हम कुछ बहुत कुछ कर सकते हैं लेकिन वो करते नहीं। तो श्रीला प्रभुपाद के पास एक विजिटर आए और उन्होंने उनसे बोला कि आप जो कर रहे हैं तो क्या कर्म के बारे में या कुछ आप बाकी के जो कर्म कर रहे हैं उसके बारे में आपको क्या कहना है, क्या ये सब बंद करना चाहिए? तो प्रभुपाद ने कहा हम तो कोई काम बंद नहीं किया है, लेकिन हमारा जो चेतना है वो हमने डायरेक्शन चेंज कर दिया है। चेतना क्या है हमारा? हमारा चेतना जो कर्मी है उनका चेतना क्या है? कर्मी का चेतना है जो भी बहुत काम करो और जो भी मिलेगा उसका भोग करो। लेकिन प्रभुपाद कहते हैं तुम चार चपाती भी आहिस्ता आहिस्ता 50 तक हो जाओगे तो चार चपाती भी हजम नहीं होगा, तीन चपाती पे आ जाओगे, बाद में दो चपाती पे आ जाओगे, बाद में एक चपाती भी हजम नहीं होता 70-80 साल में। तो इसके लिए हमें कुछ भी करने का अगर करना है तो ये हम आसक्ति रहती है। एक तो हमें मालूम नहीं उसका क्या करना है, नहीं तो हम दूसरी तरफ जाते हैं, जो दूसरी तरफ जाते हैं और दूसरी तरफ उसको हमारी शक्ति को हम गलत दिशा में यूज करते हैं। गलत दिशा में कैसे यूज करते हैं कि जैसे श्रीमद् भागवतम के दूसरे स्कंद के पहले अध्याय के तीसरे श्लोक में ही कहा गया है कि निद्रा नियते नक्तम, निद्रया नियते नक्तम वायेन च वावयः, निद्रया नियते नक्तम, निद्रा रात भर वो सोता रहता है, निद्रया नियते नक्तम, और दूसरा क्या करता है रात में भोग करता है, मैथुन करता है। निद्रा नियते निद्रया नियते नक्तम वायेन च वावयः, दीवा च अर्थे हया राजन कुटुंब भरणे नवा, वो अपना गोल ऑफ लाइफ क्या समझता है कि मैं सोना है, मैथुन करना है, भोग करना है और कुटुंब को कुटुंब भरणे नवा, भरणे आपको मालूम है भरणे मतलब उसका पालन पोषण, उसका पालन पोषण ही करना है और उससे भी ज्यादा कोई सेल्फिश होगा, स्वार्थी होगा तो अपने ही शरीर को रंगते रहता है। हम देखते हैं कि हमारे आजकल के महाजन हमारे कौन है आप जानते हैं? हमारे महाजन आजकल के हैं फिल्मी स्टार बैठे हैं हमारे महाजन, वो ये खाएंगे, वो खाएंगे, वो पिएंगे, उनके जैसे हमें बनना है। तो ये स्वार्थ जो है वो रॉन्ग डायरेक्शन में हमारे महाजन हमने गलत चुने हैं, ठीक है, वो खुद नहीं जानते। अंधा तथा अंधे उपनियमाना, प्रहलाद महाराज सातवें स्कंद के पांचवें अध्याय के तीसरे श्लोक में कहते हैं मतिर्न कृष्ण परतो स्वतो वा, मतिर्न कृष्ण, आजकल के जमाने में कोई मति में किसी के मति में कृष्ण भगवान नहीं है। मतिर्न कृष्ण परतो स्वतो वा, अगर करना भी है मति में भगवान को बटना है तो अपने अपने बलबूते पे हम वो कर नहीं पाते क्योंकि हमारी इच्छा ही नहीं है। हमारी आसक्ति किस में है? हमारी आसक्ति हमारी संपत्ति में है, हमारी ब्यूटी में है, हमारी रिलेटिव्स में है, वही हमारे लिए सब कुछ बना है, हमारा सोसाइटी में है, उसी को भोग में उसी के वर्धन में हम लोग रहे हैं। हमारा पूरा लक्ष्य ऐसा है कि हम सोसाइटी बने, ना नाम बनाए, हमारा लाभ पूजा प्रतिष्ठा इसके लिए हम लोग भाग रहे हैं, तो वो छोड़ने के लिए बहुत कठिन है। तो एक बिजनेसमैन श्रीला प्रभुपाद के पास आता है और वो बोलता है कि मेरे पास बहुत सारी प्रॉपर्टी, इतनी प्रॉपर्टी है, कितनी प्रॉपर्टी है, मुझे गिनना भी मुश्किल है इतनी प्रॉपर्टी। लेकिन प्रभुपाद में बोला फिर तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है?
तो उसने बोला इतनी हैंडल करना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, मुझे बहुत स्ट्रेस रहता है, तनाव मुझे बहुत आता है, तनाव में मेरा तनावपूर्ण जीवन है। प्रभुपाद उसको बोलते हैं कि कोई बात नहीं, तुम एक काम करो, तुम्हारा आधी प्रॉपर्टी हमें दे दो, हम उसको भगवान की सेवा में लगा देंगे। तो भगवान की सेवा में लगा देंगे, नहीं नहीं बोला नहीं नहीं अभी नहीं, मैं आपको बाद में मिलता हूँ। और वो बोला तो प्रभुपाद ने कहा कि ठीक है, अपने शिष्य को बोला जाओ इसका एड्रेस ले लो। तो बोला नहीं नहीं आपको एड्रेस लेने की जरूरत नहीं, मैं आ जाता हूँ। तो मतलब क्या है, तनाव के लिए हम तो जाते हैं गुरुओं के पास, लेकिन अपना तनाव को नहीं छोड़ना चाहते, तनाव को नहीं छोड़ना चाहते। आप तो सब जानते हैं वो बंदर की कहानी, बंदर को कैसे पकड़ा जाता है। बंदर को पकड़ना इतना इजी नहीं है, क्योंकि बंदर इतना एक्टिव रहता है, वो कोई शेर भी उसको पकड़ने में बहुत काम है। आपने कई सारे क्लिप देखे होंगे, रील्स देखे होंगे, वो बंदर वो पेड़ के ऊपर चढ़ता है, वो शेर ऊपर चढ़ रहा है उसके ऊपर, हाँ शेर ऊपर चढ़ता है उसको पकड़ने में वो नाकामयाब रहता है, क्योंकि वो बहुत चपल है, तो उसको पकड़ना इतना इजी नहीं है। लेकिन जो पारदी है वो इजीली उसको पकड़ लेते हैं। किसको मालूम है ये कैसे पकड़ते हैं? बंदर को कैसे पकड़ते हैं? बोतल में थोड़ा सा चना रख के उसको, उसका बोतल ने बहुत पतला रहता है और उसमें अंदर चने डालते हैं, उसके सामने ही चने डालते हैं, उसको पता चलता है इसमें चने डाले हैं, और चने के डाल में अंदर वो बॉटल नेक रहता है छोटा सा, जिसमें उसका सिर्फ हाथ जाए, वो हाथ डालता है और हाथ डाल के वो चने पकड़ लेता है। जैसे ही चने पकड़ लेता है वो पारदी आके उसको पकड़ लेता है, क्योंकि फिर हाथ नहीं है तो वो भागने में वो नाकाम रहता है, नाकामयाब हो जाता है। तो नाकामयाब होता है, लेकिन वो हाथ छोड़ता नहीं है, क्योंकि वो उसको मालूम नहीं है कि वो हाथ अगर छोड़ेगा, वो चने छोड़ देगा तो हाथ इजीली बाहर आ जाएगा, और वो चिल्लाता है, उसको लगता है हाथ मेरा फंस गया। तो हमारी भी यही परिस्थिति है, हम भी चने को पकड़कर बैठे हैं, और चने को पकड़कर हम जब तक ये चने छोड़ेंगे नहीं, जब तक कृपणा रहेंगे, जब तक हम समाधान नहीं होगा, तब तक भागवतम में ऋषभदेव अपने 100 पुत्रों को एडवाइस कर रहे हैं, उपदेश दे रहे हैं। ताहम देहो देव बाजान कष्टान कामान अरति विभुदान तपो दिव्यम पुत्र कारेन सत्वम। तप करो, लेकिन कैसा करो? दिव्य तप करो, दिव्य तप। नाहम देहो देव बाजान कष्टान कामान अरति। भगवान के ऋषभदेव कहते हैं कि बहुत कष्ट करके लोग बहुत कुछ कमाना चाहते हैं, लेकिन तपस्या तो जीवन में है ही, कोई किसी ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जिसको तपस्या नहीं है। सब कुछ है लेकिन नींद के लिए तपस्या करना पड़ेगा, सब कुछ है लेकिन आनंद के लिए तपस्या करना पड़ेगा, सब कुछ है लेकिन रिलेशंस के लिए तपस्या करना पड़ेगा, सब कुछ है हेल्थ के लिए तपस्या करना पड़ेगा, हर चीज के लिए हमें तपस्या तो जरूरी है। प्रभुपाद उदाहरण देते हैं अमेरिका में भी और अभी इंडिया में भी, मुंबई में भी, जहाँ आप मोस्टली आप लोग हैं, 2-2 घंटे ट्रैवल करते हैं और आप अपने ऑफिस पहुंचते हैं, ट्रेन पहले रिक्शा से आपको स्टेशन जाने पड़ेगा, स्टेशन से आपको फिर 8:04 का गाड़ी 8:04 की गाड़ी ट्रेन पकड़नी पड़ेगी, उसमें आपको शायद 34 सीट मिल जाए, और नहीं तो जल्दी उल्टा रास्ता पकड़ना पड़ेगा, रिटर्न जर्नी करना पड़ेगा, उसमें आपको बैठने की सीट मिल जाए, कोई ग्रुप बना है तो आपको आधा टाइम सीट मिल जाएगा। तो तपस्या तो है ही, उतरने के बाद उसके बाद और एक आपको बस करनी पड़ी, रिक्शा करनी पड़ी, तो मतलब 2 घंटे जाना आना ये सब है, तो तपस्या तो है। लेकिन ऋषभ देव कहते तपो दिव्यम पुत्र कारेण सत्वम। सत्य का है कि तप दिव्य तप करोगे तो ब्रह्म सौख्यम अनंतम, तो तुम्हें क्या मिलेगा? ब्रह्म सौख्यम अनंतम, ब्रह्म सुख जो है वो तप दिव्य तप करके ही आएगा, नहीं तो आप कृपण रह जाओगे, निद्रया नियते नक्तम वाय न जवावे। हाँ दिवाच अर्थे हया राजन कुटुंब वर्णे नवा, यही काम रह जाता है और कुछ है ही नहीं। आत्म साक्षात्कार कोई टाइम नहीं है, क्योंकि हमारे हृदय में हमने भगवान को नहीं बिठाया है, हमारे हृदय में क्या है, हमारे हृदय में हमारी भौतिक चीजों को हमने
बिठा लिया है, लेकिन ये सब चीज एक तो हमें उसको छोड़ना जाना पड़ेगा, या तो वो चीज हमें छोड़ के जाने वाली है। ये चीज हमारे साथ निरंतर के लिए नहीं है। हम समझते हैं हम 70-80-100 साल जिएंगे और वो हम निरंतर हमारा इतना ही टाइम हम समझते हैं। इसके लिए चार्वाक मुनि भी कहते हैं कि यावन जीवेत सुखम जीवेत किम पुनरागमन भवेत, ना यावन जीवेत सुखम जीवेत ग्रहण कृत्वा पिबंत ग्रहण कृत्वा घी खाओ, हाँ बेग बोरो स्टील लेकिन मजा करो। हाँ, और अगर हमारा शरीर भस्म ही होने वाला है तो किम पुनरागमन वापस नहीं आने वाले तो क्यों दुख कर रहे हो, तो लेकिन ये इसके लिए तपस्या बहुत करनी पड़ती है और उसके लिए जरूरी है हम आत्म साक्षात्कार के पथ पर चल पड़े। अभी आत्म साक्षात्कार का ब्राह्मण तो करता ही है, आत्म साक्षात्कार ब्राह्मण करता है और वो समझता है कि यही अपना गोल ऑफ लाइफ है। ब्राह्मण और वैष्णव ये दो चीजें, ब्राह्मण वैष्णव बन सकता है लेकिन वैष्णव में ऑलरेडी वो सब ब्राह्मणिकल क्वालिटीज आ जाती हैं। जब वो प्योर ब्राह्मण बनता है, जब वो समझता है कि मैं एक भगवान का अंश ममयमांस जीव लोके जीव भूत सनातना मन शस्त्रान इंद्रियानी प्रकृति स्थानी कशति, 15वें अध्याय में भगवान कहते हैं कि मेरा अंश हो, ये जब वो समझता है तभी वो सही अपने भक्ति में जुड़ जाता है। क्योंकि भगवान कहते हैं, क्या कहते हैं भगवान के, हम सर्वस्य प्रभो मत सर्वम प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते माम बुधा भाव समन्विता, बुद्धिमान मनुष्य मेरी सेवा में रत हो जाता है, मेरी प्रेम पूर्वक हुआ करता है। लेकिन ब्राह्मण और वैष्णव में मेन फर्क है कि ब्राह्मण सिर्फ और सिर्फ खुद के लिए, बहुत सारे ब्राह्मण जो होते हैं वो खुद के लिए, वो जो वैष्णव नहीं है वो खुद के उन्नति के लिए काम करता है, खुद के उन्नति के लिए काम करता है। और जो वैष्णव होता है वो खुद के इंद्रिय तृप्ति के लिए काम नहीं करता या खुद के उद्धार के लिए काम नहीं करता, वो खुद के लिए कुछ भी हो जाए लेकिन वो भगवान तो उसको रक्षण करने वाले ही है। भगवान भगवद गीता में कई सारे प्रॉमिसेस देते हैं, 9.22 में क्या कहते हैं भगवान, अनन्या चिंतयन्तो माम, याद आ रहा है किसी को, अनन्या चिंतयन्तो माम ये जन उपासते, हाँ जी बोलिए, तेषां युक्तानां योगक्षेमं, थैंक यू, अनन्या चिंतयन्तो माम, जो मेरी भक्ति में रत होता है, जैसे हम 16 माला करते हैं भगवान को भोग लगा के खाते हैं, तो मेरी भक्ति में जो रथ होता है उसका, उसके पास जो भी नहीं है उसको मैं देता हूं और जो है उसका मैं रक्षण करता हूं, ये भगवान ने गारंटी दी है। और कोई गारंटी दी है वैष्णव के लिए भगवद गीता में, अपि चेत सुदुराचारो वदति माम अनन्यका, अपीशे तो सुराचु दुराचारो भजन्ते माम अनुगा, साधु रेवत मंतव्य, साधु समझो उसको, और कोई नमे भक्त प्रणशत, एक गारंटी दिया मेरे भक्त का कभी नाश नहीं होगा। हाँ, कौन्तेय प्रति जानी ही नमे भक्त प्रणशति, कौन्तेय जाके अनाउंस करो कि मेरे भक्तों का कभी विनाश नहीं होता। भक्तों का कहा है, ब्राह्मणों का नहीं कहा है, लेकिन वो ब्राह्मण गुरु ब्राह्मण हिताय, जो गुरु ब्राह्मण का हिताय हित भी चाहते हैं, क्योंकि वो सोसाइटी में मटेरियल लेवल पे भौतिक लेवल पे जो उद्धार करने वाले हैं और वो है ब्राह्मण, वो ब्राह्मण जो उनका आध्यात्मिक लेवल पे वो शायद किसी का ना करे लेकिन भौतिक लेवल पे तो उद्धार करते हैं, उनको पाठ पठन यज्ञ ये सब सिखाते हैं, जिसको आध्यात्मिक उन्नति चाहिए वो उसके लिए कर पड़ता है। लेकिन उनका गोल क्या होता है, सो जीवन उन्होंने अगर अच्छा ब्राह्मण बना के जिए तो उनका उनकी गति क्या होती है, जीवन
नेक्स्ट लाइफ में या तो डिवोटी के घर में जन्म ले सकते हैं या स्वर्ग को आगे स्वर्ग तो इतनी मुश्किल है कि वो अभी तक वैकुंठ में भी नहीं जाते, ब्रह्म ज्योति तक ही जा पाते हैं और वो वैकुंठ में जाने के अभी तक वो भागीदार नहीं बनते हैं। तो इसके लिए भक्त बनने से जैसे अभी आपने ही बताया, ये श्लोक बताया कि अभी चेतु दुराचारो भजनते माम अनन्य भाग साधु रहे वो तमतव्य, वो साधु समझो, इसका मतलब है वो साधु हो जाएगा, वो ब्राह्मण से भी उत्तर हो जाएगा। और वो अगर भक्ति में रथ है और भक्ति में रथ है, उनका ब्राह्मणों का गोल क्या रहता है, पुरुषार्थ। पुरुषार्थ किसको मालूम है, क्या पुरुषार्थ है? पुरुषार्थ शास्त्रों में क्या पुरुषार्थ क्या क्या धर्म अर्थ काम मोक्ष। धर्म करो तो आपको अर्थ मिलेगा, अर्थ मिलेगा तो क्या करेंगे, काम करेंगे, भोग करेंगे उसके साथ, और भोग करेंगे तो क्या, भोग करने का सब जीवन सफल हो गया, अभी भोग कर दिया तो उसके बाद क्या उनका टारगेट क्या है, मोक्ष के लिए फिर आगे कुछ करेंगे। तो ये सब करने के बाद सब होगा, हम हमारे घर में भी कहते हैं ना, ये सब अभी मत करो, अभी ये करो, थोड़ा भगवान की मंदिर में जाओ, हार चढ़ाओ, नारियल लगाओ, उनसे कुछ मांगो, फिर तुम्हें काम मिलेगा, अर्थ मिलेगा, अर्थ मिलने के बाद उसको भोगो, फिर 60 साल के बूढ़े हो जाओगे, तो 60 के बूढ़े होने के बाद फिर तुम जाके मोक्ष के लिए कोशिश करो। लेकिन ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि भक्ति करना जैसे प्रहलाद महाराज क्या कहते हैं, कौमाराज आचरते आचरते प्रज्ञो, कौमार जीवन में ही इसकी प्रैक्टिस कर, अभी से प्रैक्टिस की हो तो ही हम अच्छे भक्त बन सकते हैं, बचपन से अगर की हो तो ही अगर पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर हमारे आत्म जिज्ञासा का अगर हमें लेश नहीं है, अगर हम फल चाहते हैं, क्योंकि ये भी फल है ना, मुक्ति भी एक फल है, भक्त फल नहीं चाहता, भक्त कैसे कैसा चाहता है, भागवतम क्या कहता है, सवे पुंसा परो धर्मो। परो धर्म क्या है, धर्म धर्म हम तो बहुत करते हैं, लेकिन पर धर्म क्या है, सवे पुंसा परो धर्मो यदो भक्तिर अधोक्षजे। अधोक्षजे का मतलब भगवान का नाम है अधोक्षजो, उसकी भक्ति करना ही ये परम धर्म है। तमे पुंसा परो धर्मो यतो भक्तिर अधोक्षजे अहेतु की अप्रतिहता, अहेतु जिसमें कोई हेतु नहीं है, मुक्ति का हेतु नहीं है, मुझे मुक्ति चाहिए, मैं थक गया इस भौतिक जगत से, और ऐसा कोई उसका गोल नहीं होना चाहिए। सवय परो धर्मो यतो भक्तिर अधोक्षजे अहेतु की अप्रतिहता। अप्रतिहता का मतलब क्या है संडे टू संडे मंदिर जाओ, एक ही दिन हफ्ते में जाओ तभी जाके तुम भक्त बन जाओगे, या 5 मिनट अपनी अगरबत्ती जलाई। मुझे याद है मैं जब भी पहली बार गल्फ में गया था तभी मैं खुद को बहुत धार्मिक समझा, जब भी मैं 5 मिनट अगरबत्ती घुमाता था तो मुझे लग रहा था मैं धार्मिक हूँ। तो अभी प्रभुपाद ने हमारी आंखें खोल दी, क्योंकि जब तक हमारी भोग करने की इच्छा है तब तक हमारा कष्ट रहेगा। तो ऋषभदेव आगे पांचवे अध्याय के पांचवे स्कंद के पांचवे अध्याय के पांचवे श्लोक में क्या कहते हैं, पराभवस्य अबोधगत यावन जिज्ञासत आत्म तत्व पराभवस्य अबोधम। अबोध यानी कि अज्ञान में अगर रहोगे, ये भौतिक जगत में खुशी पाने की कोशिश में रहोगे तो तुम्हारा क्या होने वाला है, पराभवस्य अबोधत आत्म जिज्ञासम
आत्म जिज्ञासा। आत्म जिज्ञासा जब तक नहीं करोगे तब तक तुम अज्ञान में रहने के कारण वापिस तुम्हारा पुनर्जन्म होते रहेगा। पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी चटरे शयनम, पुनर्जन्म लेना पड़ेगा और ये दुख तुम्हारा आगे बढ़ता रहेगा। इसके लिए धर्म तो बहुत है लेकिन सच्चा धर्म कौन सा है? धर्म सुसाक्षात भगवत प्रणीतम, जो भगवान ने खुद दिए हैं। और भगवान भगवत गीता में आखिर में क्या कहते हैं, लास्ट श्लोक क्या है, 1866 सर्वधर्मान परित्यज्य, सर्वधर्मान परित्यज्य अहमेकं शरणं व्रज अहं त्वां सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच। तो सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरण, सर्व धर्म को छोड़ो भाई, ये ऐसा करो वैसा करो, ये रीति रिवाज ये सब छोड़ो। कौन सी भाषा बोलनी है हमें? सब सरेंडर की भाषा, माम मुझे शरणम, शरणम की भाषा, शरणागति की भाषा करनी है। और ये शरणागति भाषा हमें प्रभुपाद अच्छी तरह से सिखाते हैं। और इसको सीखने के बाद अगर हम कुछ ना करें तो हम इसको कहते हैं आत्महा, जो आत्मा की हत्या करते हैं हम लोग, हम आत्मा की हत्या करते हैं। क्योंकि वैष्णव होने के बाद अगर हम कुछ ना करें, भगवान की अगर भक्ति ना करें, हमें ज्ञान मिल गया लेकिन ज्ञान के साथ, जैसे 18वें अध्याय के 42वें श्लोक में सिर्फ ज्ञान नहीं लिखा है, विज्ञान भी लिखा है। और ज्ञान और विज्ञान में क्या फर्क है? ज्ञान प्रैक्टिकल है, विज्ञान सॉरी ज्ञान थियोरेटिकल है, विज्ञान प्रैक्टिकल है। वेरी गुड, प्रैक्टिकल नॉलेज, जिसे बोलते हैं कि नॉलेज एंड अप्लाइड नॉलेज, जिसको आपको मालूम है उसको कैसे यूज करना है अपने जीवन में, कैसे यूज करना है, तो उस तरह से। नहीं तो हम क्या करेंगे, आप इस जगत में ऐसे खो जाएंगे जैसे सिल्क वर्म रहता है, वो रेशमी कीड़ा अपने ही मुंह से उसको रेशम अपने मुंह से निकालता है और अपना ही वो कोश बनाता है, जाल बनाता है, और एक तो उसमें फंस कर मर जाता है, नहीं तो वो जो उसको उठाते हैं उसको गर्म पानी में डाल के उसको खत्म कर देते हैं, उसको मार देते हैं। तो सवय पुंसा परो धर्मो यथो भक्तिर अधोक्षजे, अहेतु की हेतु नहीं होना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा जो है, कोई भी हम स्थिति में हो, ब्राह्मण हो वैष्णव क्षत्रिय हो वैश्य हो शूद्र हो, लेकिन हमारा उद्देश्य क्या अहेतु की आसक्ति नहीं होनी चाहिए। जो भी हमारा चीज है वो भगवान की सेवा में अगर हम लगाते हैं तो हम इधर इस दुनिया में नहीं फंसते। अगर हमें समझा कि हम बहुत सारा चीज हमारा है, ये चीज मेरी है, लेकिन हम जानते हैं कि ये चीज हमें भगवान ने दी है और उनके यूज के लिए वो अगर दी है तो ही उसका फायदा हमारे लिए होगा। जैसे शास्त्र में कहा गया है कि आप दो आदमी डूब रहे हैं, एक के सर पर बड़ा सरताज है, वो क्राउन, बड़ा सा क्राउन लाला है, हेवी क्राउन है, उसमें सोना है चांदी है वो सब माणिक है हीरे है अच्छी तरह से बना हुआ है। तो शास्त्र कहते हैं कि वो जिसके सर पर ये ताज रहेगा वो पहले डूबेगा। तो ये बोझा लेके हमें घूमना नहीं चाहिए। तो ये कामनाएं काम नहीं आती हमारी, और ये कामनाएं ऐसी चीज है ये जिस जो अपने गले में जैसे इसको फंदा बनाता है, जैसे उसका हमें जो जानवर को बांधते हैं ना गले में रस्सी बांधते हैं, तो वैसे वो रस्सी है, लेकिन जानवर को जब रस्सी से बांधा जाता है तो एक जगह से हिल नहीं पाता। लेकिन कामनाओं का रस्सी ऐसा है कि हमारे गले में जब भी हम बांधते हैं, हमारे हृदय में उसको बांधते हैं, तो वो आदमी कामनाओं के कारण पूरी दुनिया में घूमता रहता है। आपने बता रहे, समीर लोग मुझे बता रहे थे आप नासिक आ रहे हो, तो नासिक लोग मुंबई से बहुत लोग आते हैं। आप जानते हैं किसके लिए आते हैं? दो तीन चीज के लिए आते हैं, दो चीज तो मुझे मालूम है। वो इगतपुरी घूमने आते हैं प्रभु जी। नहीं, नासिक में क्यों आते हैं? तो नासिक में आते हैं एक तो मिसल खाने के लिए, इधर का मिसल खाने के लिए। बॉम्बे में हजारों लाखों जगह उसको मिसल मिलेगा, लेकिन इधर मिसल खाने के लिए आते हैं।
टेस्ट, उनको जीवा उसको भगाती, वो कामना उसको भगाती है, वो पूरा नासिक घूमता है किधर अच्छा मिसल मिलेगा। हमने तो अभी तक खाया नहीं, लेकिन ऐसे बहुत सारे रेस्टोरेंट है उधर मिसल मिलता है, बहुत फेमस मिसल मिलता है। और दूसरा वो वाइन टेस्टिंग के लिए आते हैं। तो ऐसे लोग जो अपनी इच्छा लेके जो घूमते रहते हैं, ऐसी ऐसा फंदा है वो जो हमें घुमाते रहता है, घुमाते रहता है, घुमाते रहता है, पूरी दुनिया में घूमते। नासिक ही क्यों, पूरी दुनिया में जाते, साउथ में जाते उधर साउथ इंडियन टेस्ट खाने के लिए, पूरे जगत में जाते अलग अलग टेस्ट के लिए। कोई जापान जाता है उनकी उनकी टेस्ट करने को, कोई अफ्रीका, कोई चाइना, अलग अलग चीज देखने के लिए, खाने के लिए, भोग करने के लिए जाता है। तो इस तरह से ये भोग चलता रहता है। और लेकिन एक बात जरूरी समझना चाहिए कि वही रस्सी अगर हम, वही कामना अगर हम निकाल देते हैं अपने गले से, उसको काट देते हैं, तो फिर वही व्यक्ति क्या करता है, उस व्यक्ति को कहीं जाने की जरूरत नहीं है, वो आत्मसंतुष्ट रहता है और एक जगह पर वो बैठ जाता है और उसी में जो भी उसके पास है उसमें वो आनंद लेता है। यानी कि ब्राह्मण स्तर पर, यानी सत्व गुण पर वो आ जाता है। वो सत्व गुण जो है उसको ब्राह्मण बनाने में हेल्प करता है। सत्व गुण में ब्राह्मण होता है और वैष्णव जो होता है वो शुद्ध सत्व में होता है। यानी कि ब्राह्मण और वैश्य और क्षत्रिय ये सब मिक्सचर ऑफ तीन गुण का है, लेकिन उससे वो ऊपर उठ जाता है और भगवान के जो ब्रह्म तेजस है, ब्रह्म भगवान का जो शुद्ध सत्व है उसमें आ जाता है। जैसे भगवान खुद कहते हैं 14वें अध्याय के 26वें श्लोक में, माम चयो अव्यभिचारे न भक्ति योगे न सेवते सगुणान समति तेत्यान ब्रह्म भूयाय कल्पते। माम चयो अव्यभिचारे न, मेरी जो भक्ति अव्यभिचारी भक्ति करता है, शुद्ध भक्ति करता है, उसको क्या होता है, माम चयो अव्यभिचारे न भक्ति योगे न सेवते सगुणान समति तेत्यान, मेरे गुण वो पाता है ब्रह्म भूयाय कल्पते, वो ब्रह्म के गुण पाता है। तो इस तरह से हम हमें समझना चाहिए कि ब्राह्मण तो अच्छा स्तर है जो सोसाइटी के लिए काम करता है, लेकिन उससे भी इम्पोर्टेंट है कि हम वैष्णव बने। और वैष्णव के साथ साथ ये सब जो भी हमने 18वें अध्याय के 42वें श्लोक में शम दम तप वो सब गुण अपने आप आ जाते हैं। शांति प्रिय हो सकता है, आत्मसंयम हो सकता है, तपस्या हो सकती है, पवित्रता होती है, सहिष्णुता होती है, सत्य निष्ठता होती है, ज्ञान आता है, विज्ञान आता है और धार्मिकता भी साथ में आती है। लेकिन जो भौतिक स्तर की धार्मिकता है उसमें धर्म स्थानुस्थिता पुंसा, भागवतम क्या कहता है, धर्म स्थानुस्थिता पुंसा विश्वक्सेन कथासु न उत्पाद रतिम श्रम एव ही केवलम। धर्म स्थानुस्थिता पुंसा, धर्म का सब काम कर दिया लेकिन भगवान के बारे में सुनने के बारे में, भगवान के नाम गुण रूप लीला इसके बारे में अगर हमने इच्छा नहीं की और उत्कंठा नहीं बढ़ाई, धर्मस्थानुस्थिता पुंसा विक्ष्वक्षेन कथासुज न उत्पादयत रतिम श्रम एव ही केवलम, अगर भगवान में रति नहीं उत्पन्न हुई तो ये श्रम एव ही केवलम, सिर्फ श्रम रह जाता है और ये सब वेस्ट ऑफ लेबर जिसको प्रभुपाद कहते हैं, वेस्ट ऑफ, इतने पूरी जिंदगी गई धर्म में रहे लेकिन वेस्ट ऑफ लेबर, पूरी जिंदगी वेस्ट कर दी हमने। हरे कृष्णा, श्रील प्रभुपाद की जय, समेत भक्तों की जय। कोई प्रश्न है, कोई टिप्पणी? कुछ टाइम है और के टाइम हो गया? प्रभु जी टाइम तो हो गया है। प्रभु जी एक सवाल था, क्लास तो बढ़िया था प्रभु जी, बहुत मतलब फैंटास्टिक, एक छोटा वर्ड है, बहुत अच्छा क्लास दिया था प्रभु जी ने। प्रभु जी एक सवाल था ये कि हम लोग देखते हैं कि जब ऋषि मुनि अपना शाप वगैरह किसी देते थे तो कि उनका जो उन्होंने जो तप किया था उनकी वो कम हो जाती थी, मतलब उनकी जो तपस्या, जो उनका जो फल मिला था वो कम हो जाता है। ब्राह्मण लोग जब श्राप देते थे तो क्या उनको ये श्राप का कभी पाप मिलता था, क्या उसमें उनका पतन हो जाता था प्रभु जी? एक जैसे एक सवाल है। हाँ बहुत अच्छा सवाल है। अगर वो पाप उनको अगर ना लगे,
अगर वो गलत पाप हो, गलत चीज के लिए उन्होंने शाप दिया हो, तो उनको उनको उसका डबल जुर्माना भरना पड़ता है। वो वापिस आ जाते हैं उनके ऊपर, सर के ऊपर वो वापिस पाप अपने। इसके लिए हमें हम जो बोलते हैं ना कि वैष्णव अपराध नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम देखते हैं कि कई लोग वैष्णव अपराध करते रहते हैं। तो वैष्णव अपराध क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि उनकी जो जो अच्छी क्वालिटी है वो, अगर आपने गलत तरीके से उनको बताया, प्रोजेक्ट किया और उनको शाप दे दिया है, उनको उनकी गलत धारणा की, तो आपको वो जो है वो आपके ऊपर वापिस आ सकता है। ऐसे कई सारे उदाहरण है, मुझे अभी एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है कौन सा उदाहरण है, लेकिन मैंने ये सुना है कि वो शाप आपके ऊपर वापिस आ जाता है, रिटर्न बूमरैंग हो जाता है। तो वो उनको वापिस आना ही है। हाँ, तो इसके लिए हम विश्वामित्र का उदाहरण दे सकते हैं कि ये डायरेक्टली नहीं है लेकिन थोड़ा सा नजदीक का है कि विश्वामित्र ने जब ही मेनका का हो गया, किस्सा हो गया, तो उनका पूरा जो है तपस्या खत्म हो गया। बाद में उन्होंने वापिस एक बार आई कोई दूसरी, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने गुस्सा किया, उसमें भस्म कर दिया, तो उनका वापिस वो सब चला गया, तो मतलब उनका ट्रेन हो जाता है। तो फिर एक मेरे ख्याल से किसी का पराशर मुनि का या शायद किस्सा आता है कि उन्होंने उनके साथ भी ऐसा हुआ, मे बी आई एम रॉन्ग, पराशर मुनि शायद उनके साथ भी ऐसा हुआ कि वो मेनका या कोई अफसर आई और उन्होंने तो उनको याद था कि विश्वामित्र देखिए उन्होंने जब भी उसमें फंस गए तो उनका पतन हुआ, खुद ग्रोथ किया तो भी पतन हुआ, तो उन्होंने क्या किया, वो भाग गए उधर से। तो मतलब ऐसी चीज में पढ़ना ही नहीं है, क्योंकि ये जो चीज है ये इंट्रिकेट, बहुत ही गुह्यतम है। अपने क्रिया, हमारा कर्म, ये बहुत इंट्रिकेट है, जितना जाएगा उतना वापिस भी आ सकता है, पावर है, लेकिन वो गलत यूज किया तो उसका हमें जो भुगताना भी भुगतान भी भरना पड़ेगा, ये तो 100% है। तो इसके लिए जो हमारे वैष्णव साधु है कभी भी किसी को जनरली शाप नहीं देते, लेकिन शाप देते भी हैं नारद मुनि के जैसे, तो उनके उद्धार के लिए ही देते हैं। उसमें भी एक अच्छा अच्छी चीज हम देखते हैं कि उनका आज भलाई हुआ है। जैसे हम लोग कौन सा उदाहरण देखेंगे, नारद मुनि ने शाप दिया नलग्रीवा मणिग्रीवा नलकुबेर और मणिग्रीव, तो ये अच्छे ही शाप दिए। चतुष कुमार ने शाप दिए किसको, जय विजय को। तो उनका उनका ये लीला ही हुआ। तो ये ऐसा इंट्रिकेट है, लेकिन हम उसमें इसके लिए शाप देने के और इसमें हमें नहीं सोचना चाहिए। उनका ब्रह्म तेजस चला जाता है ये तो श्योर है, क्योंकि उन्हें जैसे हमने क्षमो दमो तप, हाँ ये तो तपस्या पवित्र सहिष्णुता होनी चाहिए, अगर उसने नहीं दिखाई तो ब्राह्मण खो ही जाएगा ना, वो ब्राह्मण नहीं रहेंगे। सहिष्णुता ही नहीं तो ब्राह्मण कैसे रह जाएंगे, सहिष्णुता है तो वो ब्राह्मण रहते, नहीं तो ब्राह्मण उस पद से वो नीचे गिर रहे। हेमांगिनी माता जी, हेमांगिनी राधा माता जी, हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। बहुत सुंदर क्लास था प्रभु जी, वेरी नेक्टेरियन, और बहुत सारे अच्छे अच्छे पॉइंट्स आपने बताए प्रभु जी, दंडवत प्रणाम प्रभु जी। और आपने कहा था कि जैसे ब्राह्मणों की ड्यूटी और कृपणा जय, मतलब उनकी क्या क्वालिटीज होती है, वो आपने डिस्क्राइब करी इस क्लास में प्रभु जी, बहुत अच्छा था सुनने में प्रभु जी। मेरा सवाल ऐसा था कि जैसे पुराने जमाने में राजा जो होते थे वो ब्राह्मणों को गाय या जमीन दे देते थे ना दान में, क्योंकि कहते कि ब्राह्मण को दान करना अच्छा होता है, तो फिर वो जो ब्राह्मण उन चीजों का क्या करते थे? जैसे आपने भी कहा कि ब्राह्मण जो है वो अपने पास कुछ रखते नहीं है, दूसरों को दे देते हैं, तो ये उस टाइम पे अगर रखे भी, सच्चा ब्राह्मण जो है वो अपने पास कुछ भी नहीं रखता, वापिस नेक्स्ट डे जाता है और अपना कटोरा लेके वापिस खड़ा हो जाता है। तो वो अच्छे यूज के लिए, मंदिर के यूज के लिए और किसी गरीब के यूज के लिए वो देते हैं, क्योंकि वो ऑथोराइज लोग हैं, उनको मालूम है किसको देना है क्या नहीं देना है, वो उनके पास भी लोग आते हैं, लेकिन वो संचय नहीं करते हैं, वो अपने सिंपल कपड़े में रहते हैं। आपने कभी देखा नहीं होगा कि कोई ब्राह्मण सोने के बड़े बड़े चेन डाल के घूम रहा है, अभी भी हम नहीं देखते, अभी भी नहीं देखते। आप आइए नासिक, इधर आइए आप, उधर गंगा जो गोदावरी को हम गंगा कहते हैं, इधर आप इधर आइए और देखिए
कि इधर अभी भी जो सिंपल लोग रहते हैं उनके पास पैसा होगा लेकिन आसक्ति भी होगी, लेकिन उनका जो जो तरीका है जो विधि है वो फॉलो करने के लिए उनको कोई रईसी कपड़े पहन के नहीं आना है। तो इसका मतलब ही है कि उनके उनके जो बिहेवियर से उनके रीति रिवाज ऐसे हैं कि उनको सिंपल रहना है। उनकी संपत्ति भी हो लेकिन वो भोग करने के लिए ना, उन्होंने शायद गो रक्षा करने के लिए सोचा होगा और उनकी वो सेवा करने के लिए उन्होंने कई लोगों को शूद्रों को वो काम पे लगाए होंगे, क्योंकि ब्राह्मण जो है वो ये काम कर सकते हैं। जैसे हमने चाणक्य पंडित का देखा, वो ब्राह्मण उन्होंने क्या किया, वो अपनी अपनी कुटीर बना के देखा, लेकिन वो जो आते थे वो अच्छे काम के लिए यूज करते थे। ऐसा नहीं कि आपको आपके पास है इसका मतलब आप भोग करने वाले, उनकी वृत्ति नहीं थी कि वो भोग करने की, उनकी लैंड है लेकिन वो अपने लिए नहीं, लेकिन गोरक्षा के लिए या किसी को दान देने के लिए या भले के लिए ये सोसाइटी को इस तरह से वो उन्नत करते हैं, उनकी प्रगति करवाते हैं। अगर उन्होंने अपने पास रख दिया तो फिर वो साहूकार बन गए, है ना, ब्राह्मण पर भी होते हैं। इस तरह से ये सोसाइटी इस तरह से वो मनोवृत्ति क्या है ये ब्राह्मण की वो उधर दिखाई गई। आपके पास पैसा हो उसमें कोई, अभी प्रभुपाद भी कहते हैं कि आपके पास बहुत सारा पैसा है, अच्छा है, लेकिन आपकी मनोवृत्ति क्या है, उसको आपको भोग की मनोवृत्ति से रखे है या एक माइजर की तरह रखे हैं, कृपणा की तरह रखे हैं, या कोई सेवा करने का भाव है। जैसे हम अल्फ्रेड फोर्ड आप जानते हैं, अम्बरीश प्रभु, उनके पास कई संपत्ति है तो उन्होंने तो छोड़ी नहीं है, वो भी ब्राह्मणिकल इनिशिएटेड है लेकिन उन्होंने छोड़ी नहीं है, क्योंकि जानते हैं कि मैं इसी में स्थिति में रहकर मैं अच्छा काम कर सकता हूं, मायापुर में मंदिर बनाऊं और मैं अपना काम चलते रहूं। अगर वो छोड़ देंगे तो उनको कौन पूछेगा, वो परिस्थिति उनको नहीं छोड़नी है, लेकिन वो जो है उनको जो मिला है उसका मैनेजमेंट अलग अलग तरीके से हो सकता है। जैसे अभी मेरे पास 1 करोड़ की लॉटरी लग गई तो आप मैं समझ सकता हूँ कि मैं 1 करोड़ में शायद एक गाड़ी भी खाली आ जाऊँ तो मैं गाड़ी लेके मजा करूँ, इतना ही करूँ, या मैं 1 करोड़ का उसको इन्वेस्ट करूँ, उसका जो इंटरेस्ट है उसको लेके मैं दान करते रहूँ या उसको अच्छे काम में लगाऊँ, मैं खुद के लिए यात्रा में जाऊं, यात्रा स्थली तीर्थ स्थान में जाऊं, तीर्थ यात्रा करूं, ये भी मैं कर सकता हूं। तो ये मैं अगर उसका भला थोड़ा बहुत मैंने भक्ति में भी लगाऊं, एक अच्छे अच्छे भी काम मैं कर सकता हूं। ठीक है माता जी। यस प्रभु जी, बहुत अच्छे से, यस प्रभु जी बहुत अच्छे से समझाए प्रभु जी, थैंक यू सो मच प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम। और कोई प्रश्न, कोई टिप्पणी? सर्वदेव, हरे कृष्णा। सब मुंबई के हैं सब लोग? जय प्रभु, हरे कृष्णा। हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम प्रभु जी। प्रभु जी, दामोदर देश में आपको देखा था, विद्या माता जी को देखा था, हम उनके साथ गए थे। प्रभु जी, जया। जया, ओके ओके, जया, ओके। प्रभु जी, एक यहाँ पर एक द्वारका की भी जो आई था, इसका मेंशन आया था, तो मैंने कुछ दिन पहले हम यहाँ पर कौन अहमदाबाद के साथ हम गए थे ट्रिप पर द्वारका के लिए, तो वहाँ पर जो प्रभु जी थे, जो टेंपल प्रेसिडेंट थे, वो बता रहे थे कि ये जो द्वारका धाम है, भगवान ने जब जरासंध भगवान से युद्ध करने आया था तो भगवान मतलब उन्होंने रातों रात मथुरा से सारे मीन सबको, क्योंकि भगवान को तो अपनी लीलाएं करनी ही होती है, वो कभी स्टॉप नहीं होती है, तो रातों रात भगवान ने सारे मथुरा वासियों को सबको द्वारका धाम में शिफ्ट कर दिया था रातों रात, और ताकि भगवान की जो लीला है वो कंटिन्यू ही रहे। तो ये मुझे पूछना था कि या मतलब ये प्रभु जी ने बताया था, और दूसरा ये कि जो जैसे भगवान ने क्योंकि रातों रात शिफ्ट कर दिया, तो द्वारका जो धाम है आज का जो, वो और उसमें और वृंदावन धाम में, मतलब प्रभु जी बता रहे थे दोनों में अभी कोई अंतर नहीं है, फर्क नहीं है, क्योंकि जो अभी द्वारका, जैसे कहते हैं जो वृंदावन में जन्मा है वो भी बहुत, मतलब जो जन्म भी लेते हैं वो भी बहुत मतलब दिव्य है अपने आप में, और जो तो द्वारका धाम में भी अभी कोई अंतर नहीं है, और वहां पर भी जो जन्म लेते हैं वो भी अपने आप में दिव्य है। तो इसकी बस पुष्टिकरण चाहिए थी प्रभु जी, कि आप इसको सुनिश्चित करें कि क्या ये सही है, मतलब क्या
अच्छे से समझ सकते हैं कि इन दोनों धामों में कोई फर्क नहीं कि भगवान ने रातों रात इनको मथुरा से यहाँ पर शिफ्ट कर। जैसे आपने सही बताया, जरासंघ जो अटैक करते थे, 18 बार अटैक किया उन्होंने, और वो अटैक के कारण वो उन भगवान की इच्छा भी थी कि उनके लिए अच्छे अच्छे पैलेस बनाए, नए नए पैलेस बनाए भगवान की, तो उनको तो एक दिन में मार सकते थे जरासंघ को। तो जरासंघ और कोई नहीं लेकिन जरासंघ कंस का जो ससुर था, तो और उस सब लोग पूछते थे कि आप इसको क्यों नहीं मार डालते, तो भगवान बताते थे नहीं नहीं मेरे मामा का ससुर है, लेकिन मामा को ही मार दिया तो ससुर को मारने में क्या प्रॉब्लम तो मामा का ससुर है करके वो छोड़ देते। लेकिन आप जानते हैं कि उनको क्यों नहीं मारा, क्योंकि वो चाहते थे कि और असुरों को वो लेके आते रहे और उनको वो एक ही साथ मार सबको मार देते थे, सिर्फ जरासंघ को छोड़ देते। तो जरासंघ को, वो जरासंघ इतना द्वेष था उसको भगवान के बारे में कि वो और कई लाखों करोड़ों लोगों को लेके आता था वापस, वो जो भी भगवान के विरुद्ध है, और उनको एक ही साथ में मार जाता था। तो इसके लिए भगवान को वो लीला बहुत पसंद थी कि ये भाई ये लेके आ रहा है तो मेरे लिए अच्छा ही है कि मैं कितने सारों को एक साथ में मार पाऊंगा, कुछ कारण तो मिलेगा मारने के लिए। तो ये परित्राणाय साधु नाम विनाश आय तो दुष्ट नाम धर्म संस्थापना आता है संभवामी युगे, और अपने अपने प्रजा को कोई तकलीफ ना हो इसके लिए, और उनको एक सुंदर ऐसी सृष्टि बनाए, उनके लिए सुंदर ऐसा जगह बनाए, और उनको रात जैसे सो गए सुबह में उठे और देखने लगे कि हम अलग ही कोई दुनिया में है, अलग ही समुन्द्र में ये बना हुआ एक जो आज भी आप जहाँ द्वारका बेट है उधर की वो पूरी नगरी का छोटा सा पार्ट बचा हुआ है, तो उधर वो अभी बाकी सब हमने देखते हैं कि कोई आर्कियोलॉजिस्ट वगैरह सब डाइविंग करके जा रहे हैं, और उधर देख रहे हैं कि कई सारे उधर पैलेसेस अभी भी मिल रहे हैं। इसका मतलब वो हुआ है ये 5000 साल पहले कि ये सब शेष उधर है अभी भी, तो इसका मतलब वो उन्होंने भगवान ने बनाया है, कोई ना नहीं कर सकता है। जैसे ये लंका का सेतु जो बना है, राम सेतु जो बना है, वो भी अभी भी है, ना कर नहीं सकते। तो मतलब भगवान दोनों है, और उसी तरह ये जो हम वैकुंठ धाम देखते हैं तो ये भगवान की लीला है कि ये हम जो भी अच्छा काम करते हैं तो भगवान के नित्य प्रविष्ट लीला में हम अगर भाग लेना चाहते हैं तो हमारा भी जो लाइफ परफेक्शन में जाएगा, तो हम डायरेक्ट भगवान के धाम नहीं जाते हैं। और एक हमें टाइम मिलता है कि भगवान की लीला में हम साथ में जुड़ जाते हैं, या कोई परफेक्शन हो तो अलग अलग योनि में भी वो उस जगह पे वो जन्म लेता है जो भगवान का स्थान है। वो जन्म लेने के लिए अगर इसके लिए हम देखते हैं कि वृंदावन के बंदर भी स्पेशल है, अगर हमें तकलीफ भी दे रहे हैं लेकिन उसको कोई मारता नहीं है, वो भी स्पेशल है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि भगवान के धाम में जन्म लेना, धामवासी बनना कितना महत्वपूर्ण है, क्योंकि वो एक स्पेशल प्रिविलेज की जैसा है, प्रिविलेज है कि हम उधर जन्म लेने। इसका मतलब ही है कि हम वो कोई स्पेशल आत्मा है जिनको भगवान के डायरेक्ट भक्ति का एंडोर्समेंट मिला है। जैसे अभी आप देखते हैं कि हर एक पासपोर्ट की एक वैल्यूएशन होती है। अगर मैं आपको ऑफर करूं जया माता जी, या आपको अमेरिकन पासपोर्ट चाहिए या पाकिस्तानी पासपोर्ट चाहिए, तो आप कौन सा पासपोर्ट लेंगे? जी अमेरिकन। तो उसी तरह उसके एक वैल्यूएशन है ना, एक जगह की एक वैल्यूएशन होती है, तो उसी तरह ये आध्यात्मिक वैल्यूएशन है, और वो हमारे सुकृति से, हमारी आध्यात्मिक सुकृति से हमें मिलती है। और वो जीव इतने अनंत जीव है, जितनी इंट्रिकेट आत्मा इंट्रिकेट कर्मा में वो फंसे हुए हैं और उनको सुकृति मिलती है, तो उनको उसका उद्धार करने के लिए, उनको एक अच्छा प्लेटफॉर्म देने के लिए भगवान अलग अलग जगह पे उनको धर्म देते हैं। आप सोचिए कि वृंदावन में 5000 मंदिर है, तो वो कोई भी अगर अंधा भी है तो भी उसको सुकृति मिलने वाली है कि नहीं? कोई भी जाएगा तो प्रसाद कहीं ना कहीं खा पाएगा। बॉम्बे में जन्म लेंगे, दुबई में जन्म लेंगे, तो क्या वो प्रसाद हर जगह मिल पकता है उसको? गोविंदा जी एक ही रेस्टोरेंट है, दो ही है, एक या दो है शायद अभी तो, या दुबई में या कोई पाकिस्तान में उसको प्रसाद मिलने की चांसेस कितनी है?
या उसको कीर्तन सुनने की चांसेस कितनी है, लिमिटेड है कि नहीं, फर्क है कि नहीं है, फर्क है कि नहीं। हाँ, तो उसी तरह ये प्रिविलेज है हमारे लिए कि हम उधर जन्म ले, हमें वो परिस्थिति में हम जन्म ले और ये हमारा रोज का हो जाए कि हम गोवर्धन परिक्रमा कर पाए या हम वृंदावन परिक्रमा कर पाए या कृष्ण बलराम जी का दर्शन रोज ले पाए, ये एक प्रिविलेज है। हम जाते हैं 4 दिन के लिए 5 दिन के लिए, उसी में हम कितने अपराध भी कर सकते हैं, लेकिन उनके लिए कोई अपराध नहीं है, उनका घर है, घर में आप कैसे भी करो कुछ भी करो आपको कोई अपराध नहीं होता, करेक्ट? यस सूरत माधव, करेक्ट? सूरत माधव चले गए क्या? ओके, और कोई प्रश्न? ठीक है, जय माता जी। जी प्रभु जी, तो प्रभु जी इनमें दोनों में कोई अंतर नहीं है, मतलब तो मतलब वहां से यहाँ पर शिफ्ट कर जाती हो दोनों में? भाव का फर्क है, थोड़ा भाव है, ऐश्वर्य भाव है। हम लोग द्वारका में जाएंगे तो ऐश्वर्य भाव में होता है, मथुरा में थोड़ा सा उसमें कम होता है, और जब भी हम लोग वृंदावन, गोलोक वृंदावन का जो भाव है वो पूर्ण भगवान की भक्ति में, जैसे हम अभी वो कोशिश कर रहे हैं कि पूर्ण भगवान की भक्ति में रत हो और भगवान की सेवा में, जैसे गोपी भाव, पूर्ण शुद्ध भक्ति, और हमारे ऐश्वर्य का कोई उसमें क्लेश नहीं है, ऐसा वो भाव, गोपी भाव जो होता है वो उधर हमें मिलेगा। उसमें थोड़ा सा ग्रेडेशन है लेकिन ऑलमोस्ट सेम है। जैसे आपको अभी डिस्टिंक्शन मिल गया या आप क्या बोलते हैं, आप सिलेक्ट हो गए, तो सिलेक्ट होते कोई वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते, सिलेक्ट हो गए तो सिलेक्ट एग्जाम के 99% सबका है, लेकिन 9.1% किसी का है, 0.99% किसी का 0.5, उस तरह से थोड़ा ग्रेडेशन है, लेकिन सब 99% है। इसका मतलब सब गोलोक धाम या उसके थोड़ा सा नीचे मथुरा धाम, उससे थोड़ा नीचे द्वारका धाम, ये सब है। ये हम जब भी देखते हैं कि वैदिक कॉस्मोलॉजी में आप देखते हैं, आपके पास फोटो होगा शायद, उसमें आप देख सकते हैं कि गोलोक धाम इज द हाइएस्ट, उसके लिए आपको गोपी भाव चाहिए कि सर्व धर्मान परित्यज माम एकम शरण मुझे, वो चाहिए गोपी भाव, न पराए हम, जो गोपी भाव का मतलब क्या है, भगवान खुद उनको कहते हैं कि मैं आपका जो जो कर्ज है वो नहीं चुका पाऊंगा, उनको वो स्थान मिलेगा, लेकिन जो भी थोड़ा सा उससे थोड़ा सा हल्का सा कम है, उसको मथुरा भाव है और उससे थोड़ा अगर कम है, वो मथुरा में कैसे है, मथुरा में हम लोग कैसे भाव देखते हैं कि हम जैसे 5 अंग है ना, कि क्या बोलते हैं उसको, पैरेंटल लव वाले वो मथुरा भाव में जा सकते हैं, और द्वारका में जो है थोड़ा ऐश्वर्य और भगवान से थोड़ा awe एंड रेवरेंस वो थोड़ा रहता है कि भगवान भगवान है, हम ये है, हम दास्य थोड़ा भाव रहता है, ये थोड़ा भाव में फर्क है। ठीक है माता जी? जी प्रभु जी, बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी, आपने बहुत ही डिटेल में बताया कि दोनों में क्या क्या अंतर है, ऐश्वर्य भाव द्वारका धाम में। थैंक यू सो मच प्रभु जी, हरे कृष्ण, धन्यवाद। हरे कृष्ण। ठीक है समीर प्रभु। यस, थैंक यू प्रभु जी, थैंक यू वेरी मच। हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम, बहुत अच्छा क्लास था, थैंक यू प्रभु जी, हरे कृष्णा। थैंक यू, आपने मुझे सेवा दिया, मेरे कोई योग्यता नहीं है, पात्रता नहीं है, लेकिन आप लोगों का सेवा करने का एक मौका मिला जो मैं सदैव चेरिश करता हूँ। कोई भी सेवा हो तो जरूर बताइए। हरे कृष्णा, शिला प्रभुपाद की जय, समेत भक्तवृंद की जय, गौर प्रेमानंदे, हरि हरि बोल। जी बोल।